વેબ પ્રાયોજક લોકપ્રિય ફેશન શો એટલે કે યુનિક ફેશન લુક અમદાવાદમાં આયોજિત થયો હતો જેમાં સમગ્ર ગુજરાતમાંથી લોકોએ ભાગ લીધો હતો આ શો આયોજક ગોપાલ શર્મા અને જ્યુરીમાં ડોક્ટર સાગર અભિચંદાની પ્રિયલ ભટ્ટ અને અંજલિ રાઠોડ હતા આ શોમાં ચાર વર્ષથી ચાલીસ વર્ષ સુધીના લોકોએ ભાગ લીધો હતો મિસિસ કેટેગરીમાં વિજેતા સાક્ષી સિંહ મિસ્ટર કેટેગરીમાં વિજેતા જયસન ચાવડા મિસ કેટેગરીમાં વિજેતા ચાના પટેલ અને ટીન કેટેગરીમાં વિજેતા પ્રાર્થના ઠક્કર હતા યે એક ફેશન શો હે જિસમે પૂરે ગુજરાત સે પાર્ટિસિપન્ટ્સ ને લોકો ને પાર્ટિસિપેટ કિયા હે ઇસકા ફોર્મેટ ઇસ તરહ કા થા के इसका हमने ऑडिशंस किए ठीक है ऑडिशंस करने के बाद हमने इसका सेमी किया सेमीफिनाल में टॉप 80 लोग सिलेक्ट हुए हैं हमारे फिनाले में ये पूरे गुजरात से आए हुए हैं राजकोट सूरत वलसा भावनगर अहमदाबाद हर एक जगह से है और इसमें सारी कैटेगरीज हैं मिस कैटेगरी मिसिस कैटेगरी किड्स टीन कैटेगरी मिस्टर हर एक लोगों ने पार्टिसिपेट किया है यूनिक फैशन लुक का एक ही आ, आ, मकसद है कि हम मॉडल्स को आगे बढ़ाते हैं आज आपने देखा होगा कि काफ़ी गुजरात के मॉडल्स मुंबई जाके वर्क करते हैं तो हमारा एक ये मोटिव है कि मुंबई क्यों जाना जब हमारे वहाँ पे ही आपको इतना अच्छा प्लेटफॉर्म मिल रहा है तो हमारी कोशिश है कि जितने फ्रेशर्स हैं उनको ये इंडस्ट्री में हम प्रोत्साहित करें मैं एक डेंटल स्पेशलिस्ट हूँ जो मुंबई में प्रैक्टिस करता है और मैं काफ़ी पैजेंट्स के साथ एसोसिएटेड हूँ इंक्लूडिंग यूनिक फैशन लुक फेमिना मिस इंडिया जहाँ पे हम लोग चेक करते हैं देखते हैं परखते हैं किसमें कितना टैलेंट है कौन देश को रिप्रेजेंट कर सकता है इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म इंटरनेशनल पैजेंट्स पे एंड ऑफकोर्स uh, किसकी स्माइल अच्छी है किसकी स्माइल अच्छी नहीं होती है तो हम उनको भी अच्छा बनाते हैं किसका सेल्फ कॉन्फिडेंस डाउन है तो वो कॉन्फिडेंस हम इंक्रीज करते हैं और ओवरऑल आपकी पर्सनालिटी को कैसे बेटर कर सकते हैं स्टेज प्रेजेंस को कैसे बेटर कर सकते हैं आप अपने जो हैं, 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 हैं। जो जो आप आप सोचते हैं, उसको words में कैसे express कर सकते हैं? कि basically आप एक complete package बन जाएं, जो अपने देश का नाम भी रोशन इस पे हम ध्यान देते इंडस्ट्रीज ने मुंबई नवा बनाडलों ने मॉडलिंग इंडस्ट्रीज प्लेटफॉर्म छे। दर्शक मित्रों आता अत्यारतीविधि न्यूज बुलेटिन नमस्कार